वर्डिक्ट ऑफ द सुप्रीम कोर्ट टुडे, मैंने वो मानना नहीं है। आप पहले फोटो ले लीजिए, फिर हम शुरू करें। सर आप ले लीजिए, ले लेना बाद में यार। आप ले लीजिए, फिर हम शुरू कर लें। वेरी गुड। एक मिनट, आप भी फोन बंद करेंगे तो मैं शुरू कर पाऊंगा। चलो सर, हम लाइव पे हैं। फ्रेंड्स, द वर्डिक्ट ऑफ द सुप्रीम कोर्ट टुडे इज अ वैलिडेशन ऑफ व्हाट द कांग्रेस पार्टी स्टेटेड मंथ्स अगो, पर्टिकुलरली ऑन 15th of November 2018, दैट सुप्रीम कोर्ट इज नॉट द फोरम टू डिसाइड द इशू ऑफ सच सेंसिटिव डिफेंस कॉन्ट्रैक्ट। Please remember, and we have circulated those proceedings in writing to you. I had said that Article 136 and Article 32 are not the forum to decide the issue, the pricing, the process, the sovereign guarantee, and the corruption in the Rafale contract. The only media, the only forum is a joint parliamentary committee which should probe the entire corruption in the Rafale deal, find out and decide who are the person who are accused, and then the process of law must be set in motion. What the government presented to the Supreme Court was one-sided, half-baked information on an unsigned affidavit which was not scrutinized by anybody, nor was it in public domain. We have maintained from day go, and that's why Congress party chose and decided never to go to Supreme Court or invoke its jurisdiction. We went to Parliament, and even today we are in Parliament demanding a JPC. We went to CAG, which is the other forum where this matter can be examined. And if government has nothing to hide, if Modi ji and his government has committed no corruption, then I challenge him today on behalf of the Indian National Congress to submit to a JPC probe which will examine the notings on the file, which will examine and question the Prime Minister and all the Defence Ministry officials, and which will then prove unequivocally as to how a systematic corruption guided by the highest echelons of power happened in Rafale deal. Supreme Court cannot decide that process, and we thank the Supreme Court that they have rightfully said so. And I quote the Supreme Court from para 12. They have said it was made clear that issue of pricing or matters relating to technical suitability of the equipment would not be gone into by the court. They have again said in para 15 that we are constricted by our power of judicial review. They have again said in para 34 that our judgment is purely from the standpoint of our power under Article 32. Please read the AICC proceeding and statement of 15th of November. I have said all the three things. And I'm just reading for you what I said then. And I quote, सर्वोच्च न्यायालय में राफेल की सुनवाई से संबंधित एक अन्य प्रश्न के उत्तर में श्री सुरजेवाला ने कहा, कांग्रेस पार्टी सुप्रीम कोर्ट नहीं गई है, क्योंकि पहले दिन से ही, आप याद करिए, मेरी सब पत्रकार वार्ताओं में आप खुद मौजूद रहते हैं, हमने कहा कि इस सारे विवाद में फाइल नोटिंग्स पढ़नी पड़ेंगी। सुप्रीम कोर्ट के समक्ष न तो ये फाइल नोटिंग्स पढ़ सकते, क्योंकि वो सिविल सूट नहीं है, न कोई इंक्वायरी सुप्रीम कोर्ट कर सकती। आर्टिकल 136 के अंतर्गत संवैधानिक ताकतों का इस्तेमाल सुप्रीम कोर्ट कर रही है, पर ये रहस्य की परतें अनेक हैं। सुप्रीम कोर्ट ये कैसे पता करेगी कि रिलायंस एरो डेवलपर में 10 रुपये का शेयर 8 लाख रुपये की एसेट कंपनी को 1500 रुपये में डसॉल्ट एविएशन ने क्यों खरीद लिया। सुप्रीम कोर्ट कैसे जांच करेगी आर्टिकल 136 में। सुप्रीम कोर्ट कैसे जांच करेगी कि
कानून मंत्रालय ने एक बार नहीं दो दो बार राय दी, उसके बाद भी प्रधानमंत्री जी ने बेंचमार्क प्राइस बढ़ा दिया। सुप्रीम कोर्ट आर्टिकल 136 में इन बातों का पता नहीं कर सकती, क्योंकि संविधान की अपनी ताकतों की सीमाएं हैं। और आज सुप्रीम कोर्ट ने डेढ़ महीने बाद, सवा महीने बाद वही निर्णय दिया है। आज हम मोदी जी को फिर चुनौती देते हैं, वी अगेन चैलेंज द प्राइम मिनिस्टर टू ऑर्डर ए JPC प्रोब, फॉर दैट इज द ओनली फोरम टू अनवील द एवरी लेयर ऑफ करप्शन। मे आई ब्रीफली से इन हिंदी। आदरणीय साथियों, आगे भी आ जाओ सर। जी जी जी, शुरू की। आदरणीय साथियों, आज सुप्रीम कोर्ट के निर्णय ने कांग्रेस पार्टी के उस स्टैंड को एक बार फिर अपहोल्ड किया है, जिसमें हमने कहा था कि धारा 136 और आर्टिकल 32 के तहत संविधान के सुप्रीम कोर्ट राफेल की करप्शन की जांच करने में सक्षम नहीं। और इसीलिए हमने कहा कि कांग्रेस पार्टी सुप्रीम कोर्ट नहीं गई। कांग्रेस पार्टी ने लगातार संसद के अंदर और बाहर ये कहा कि राफेल के रहस्य की अनेकों परतें हैं, भ्रष्टाचार की अनेकों परतें हैं, और उन परतों की जांच केवल और केवल JPC कर सकती है। बफोर्स मामले में भी भारतीय जनता पार्टी की मांग पर JPC का गठन हुआ था, आज मोदी जी उससे क्यों बच रहे हैं? कांग्रेस पार्टी CAG गई, जो दूसरा ऐसा फोरम है, क्योंकि इस पूरे मामले की जांच के लिए फाइल की नोटिंग्स पढ़नी पड़ेंगी, प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी को एग्जामिन करना पड़ेगा, रक्षा मंत्रालय के लोगों का एग्जामिन करना पड़ेगा, और इस पूरे रहस्य की परतें खोलनी पड़ेंगी, और इसमें बाकायदा साक्ष्य तथ्य वो दोनों एग्जामिन होंगे। और क्योंकि सुप्रीम कोर्ट के समक्ष हाफ बेक्ड, आधी अधूरी सूचना, वो भी बगैर साइंड एफिडेविट के, सील्ड कवर में मोदी सरकार ने रखी थी, इसलिए आज सुप्रीम कोर्ट इस नतीजे पर पहुंची कि वो इस पूरे मामले का तह तक जाकर निर्णय करने में असक्षम है, क्योंकि उनकी अपनी ताकतें सीमित हैं। सुप्रीम कोर्ट ने पैरा 12 में ये कहा है, एंड आई कोट, इट वॉज मेड क्लियर that the issue of pricing and matters relating to technical suitability of the equipment would not be gone into by the court. उन्होंने पैरा 15 में भी ये कहा कि judicial review की power बहुत limited है। पैरा 34 में आखिर में उन्होंने ये कहा कि हमारा ये पूरी जो निर्णय है वो हमारी जो सीमा है आर्टिकल 32 में उससे सीमित है। हम चुनौती देते हैं मोदी जी, अगर आपको कोई डर नहीं तो आप JPC करवाने से घबरा क्यों रहे हैं? ये बात का जवाब तो आपको देना पड़ेगा कि 526 करोड़ का जहाज 1670 करोड़ में क्यों खरीदा? इस बात का जवाब आपने आज तक देश को दिया नहीं। ना ये राष्ट्रीय सुरक्षा का मुद्दा है, ये भ्रष्टाचार का मुद्दा है, और 42,000 करोड़ का चूना कैसे लगाया? इस बात का जवाब भी देना पड़ेगा कि 30,000 करोड़ का ठेका आपने हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड से छीन कर रिलायंस कंपनी को कैसे दिलवा दिया? और इस बात को हम नहीं कह रहे, इस बात को फ्रांस के राष्ट्रपति ने बताया। इस बात का जवाब भी देना पड़ेगा कि ये गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट कॉन्ट्रैक्ट तो है ही नहीं, सॉवरेन गारंटी गई कहाँ? इस बात का जवाब भी आपको देना पड़ेगा कि कैबिनेट कमेटी ऑन सिक्योरिटी की अवहेलना क्यों हुई? आपने 10 अप्रैल 2015 को जहाज खरीदे और कैबिनेट कमेटी ऑन सिक्योरिटी की परमिशन पहली बार 24 अगस्त 2016 को मिली, जबकि ये पहली मिलनी चाहिए, और जहाज पहले खरीद लिए गए। जहाज खरीदने की नेसेसिटी डिफेंस एक्विजिशन काउंसिल के द्वारा एक महीने बाद की गई। तो यहाँ दाल में काला नहीं, राफेल में पूरी दाल काली है। और 4 बजे आज पूरे कागजात के साथ, जो अब तक सार्वजनिक पटल पर नहीं है, एक और खुलासा राफेल के इस मामले में हम करने वाले हैं। सर, आपको लगता है ये हाफ सरकार ने कोई भी सामने रखा, इसलिए ये फैसला आया, और इसको पॉलिटिकली जो है एक BJP ये कह रही है कि जो वो कह रहे थे क्योंकि सरकार ने हाफ छूट रखा, इसलिए ऐसा फैसला है? देखिए, सुप्रीम कोर्ट ने ये निर्णय दिया है कि वो इस पूरे मामले की हर परत की जांच करने में सक्षम नहीं। ये बात हमने 15 नवंबर को कही,
आज जब निर्णय आया है 14 दिसंबर को, तो सुप्रीम कोर्ट ने वही बात कही। इसीलिए सुप्रीम कोर्ट में कभी भी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस नहीं गई। बार बार पत्रकार साथियों ने पूछा आप सुप्रीम कोर्ट क्यों नहीं जाते, हमने कहा क्योंकि सुप्रीम कोर्ट इस मामले की परत नहीं खोल सकती, उनको ये ताकत नहीं आर्टिकल 136 में या आर्टिकल 32 में। और आज सुप्रीम कोर्ट ने उसे दोहरा दिया जो हम कह रहे थे, मैंने वो सारा आपको पढ़कर बताया। मेरा सवाल बड़ा सीधा यही है, मोदी जी अगर आप बात साफ हैं तो हम भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के मन से आपको चुनौती देते हैं, आप जेपीसी से डरते क्यों हैं? जेपीसी में तो बहुमत भी बीजेपी के लोगों का होगा, जेपीसी में तो बीजेपी के सांसद बैठेंगे, क्या आपको इसलिए डर है कि राफेल की फाइलें जेपीसी के पास आएंगी और आपकी झूठ और भ्रष्टाचार का पर्दाफाश हो जाएगा? मोदी जी केवल इसलिए डरते हैं। अगर आप में हिम्मत है तो हम पहले दिन से कहते हैं कि सुप्रीम कोर्ट का ये मामला नहीं, ये जेपीसी का मामला है, करवाइए जांच ताकि दूध का दूध पानी का पानी सामने आ जाए। चौकीदार चोर है, ये बात तीन तथ्यों से साबित है। 526 करोड़ का जहाज 1670 करोड़ में क्यों खरीदा? अब मोदी जी और उनके चेलों ने बाद में ये कहना शुरू कर दिया बगैर सामने आए कि इसमें इंडिया स्पेसिफिक एनहांसमेंट हमने बाद में जोड़ी थी, उस रहस्य की पोल भी 4 बजे खुल जाएगी। दूसरा ये बताइए, 40,000 करोड़ का ठेका सरकारी कंपनी एचएएल से लेकर प्राइवेट कंपनी को क्यों दिया? तीसरा, कैबिनेट कमेटी ऑन सिक्योरिटी और डिफेंस एक्विजिशन काउंसिल, उनके कानून को दरकिनार कर प्रधानमंत्री केले सेब की तरह 62,000 करोड़ के जहाज क्यों खरीद रहे थे? और चौथा, अगर राष्ट्रीय सुरक्षा जरूरी है तो 126 जहाज के सौदे को कैंसिल कर 36 क्यों खरीदे? ये चारों सवाल ना सुप्रीम कोर्ट के सामने थे, ये चारों सवाल का निर्णय केवल जेपीसी कर सकती है, इसका कृपया निर्णय करके हमें बताइए। राजस्थान हो या छत्तीसगढ़, दोनों में हम आभारी हैं एक व्यापक जनादेश के लिए। एक प्रक्रिया है वार्तालाप की, आपस में मंथन करने की, ताकि एक बेहतरीन सरकार का हम गठन कर सकें। और मध्य प्रदेश का निर्णय कल हो गया, बाकी दोनों प्रांतों का निर्णय भी आज और कल के अंदर हो जाएगा। इसमें कोई ना देरी हो रही, ना कोई विवाद है, ना किसी प्रकार का मतभेद है। इसलिए मैं आपको फिर अनुग्रह करता हूँ, काशी ये सवाल मोदी जी से भी पूछ लेते। जब उत्तर प्रदेश में 11 मार्च को नतीजे आए और 19 मार्च को वहाँ सरकार बनाई थी, तो उस समय किसी ने मोदी जी से ये सवाल नहीं पूछा कि आदित्यनाथ जी को चुनने में उन्होंने 8 दिन क्यों लगा दिए? पार्टी की अपनी मंत्रणा की प्रक्रिया है और आप ये पाएंगे कि अगले 48 घंटे के अंदर ये निर्णय हो जाएगा। मध्य प्रदेश की तरह यहाँ भी एक सबल, सक्षम और जनता के हक वाली सरकार का हम गठन कर पाएंगे। धन्यवाद।